أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز و محترم ناظرین کرام آج کی اس نشست میں قرآن مجید فرقان حمید کے پہلے پارے کے جستہ جستہ اور جیلہ جیلہ مضامین بیان کرنے کی سعادت حاصل کی جا رہی ہے ناظرین محترم قرآن مجید کے ابتدا سورۃ الفاتحہ سے ہوتی ہے فاتحہ کا لفظی معنی ہی ابتدا کرنے والی ہے ابتدا کرنے والی آغاز کرنے والی اور ہم اس کے نام سے ہی یہ اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے کہ جیسے ہی قرآن پاک کو اوپن کرتے ہیں سب سے پہلے ہماری جس سورت پہ نگاہ جاتی ہے وہ سورت فاتحہ ہے اور اسی صورت کے ساتھ قرآن پاک کی ابتدا ہوتی ہے یہی وجہ ہے کہ اسے فاتحہ کے نام سے موسوم کیا گیا سورۃ الفاتحہ ویسے تو بڑی مختصر صورت ہے 7 آیات پر مشتمل یہ صورت لیکن اگر اس کے اندر معجزاً بحر زخار کی طرف نظر ڈالی جائے اور اس میں جو علوم و معارف کے بیش بہا خزانے ہیں ان کی طرف طائرانہ سے نگاہ بھی ڈالی جائے تو یہ واضح ہو جاتا ہے کہ یہ سورت قرآنی علوم کا خلاصہ اور لب لباب ہے۔ قرآن پاک میں عموماً 3 قسم کے مضامین بیان کیے جاتے ہیں، نمبر 1 توحید، نمبر 2 رسالت اور نمبر 3 قیامت۔ سورہ فاتحہ میں توحید و رسالت بھی نظر آتی ہے، پہلی آیات الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم، گویا توحید کا درس سکھایا جا رہا ہے، مالک یوم الدین کے ساتھ قیامت کا ایک منظر پیش کیا جا رہا ہے اور اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین کے ساتھ عبادت اور استعانت کا ایک عملی نمونہ پیش کیا جا رہا ہے، گویا تربیت کی جا رہی ہے کہ جب رب کی بارگاہ میں سوال کرنا ہو تو سوال کرنے کا انداز کیا ہے، پہلے اس کی ثنا کی جائے، پہلے اس کی تعریف بیان کی جائے، اس کے بعد پھر اپنے مدعے کو رکھا جائے، اپنے مقصد کو پیش کیا جائے، یہ نہ ہو کہ ابتدا ہی اپنی کسی ضرورت کا ذکر کیا جائے، بلکہ اصول تو یہ ہے اور ادب تو یہ ہے کہ پہلے انسان مالک کی تعریف و ثنا بیان کرے، تعریف و توصیف بیان کرنے کے بعد اپنی حاجت کو مالک کے سامنے پیش کرے۔ سورہ فاتحہ کے مضامین پر طائرانہ نگاہ ڈالنے کے بعد یہ دعویٰ بلا خوف تردید کیا جا سکتا ہے کہ سورہ فاتحہ ایک بے مثل دعا، علوم و معارف کا بیش بہا خزانہ اور قرآنی علوم کا ایسا شفاف آئینہ ہے جس میں دیگر 113 سورتوں کی جھلک بآسانی دیکھی جا سکتی ہے۔ سورہ فاتحہ کے بعد اگلی سورت پہلے پارے کی سورۃ البقرہ ہے۔ ناظرین محترم، بقرہ عربی زبان کا لفظ ہے اور عربی میں بقرہ گائے کو کہتے ہیں۔ اس سورہ پاک میں بنی اسرائیل کی ایک گائے کا تذکرہ ملتا ہے۔ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، اس نے جائیداد کے لالچ میں اپنے عزیز کو قتل کر دیا اور قتل کرنے کے بعد خود مدعی بن بیٹھا۔ بنی اسرائیل کے لوگ اپنے پیغمبر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور سارا ماجرہ ان کے گوش گزار کیا۔ سیدنا موسیٰ کریم اللہ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے انہیں ارشاد فرمایا کہ ایک گائے کو ذبح کرو اور اس گائے کی ہڈی کو مقتول کے جسم پہ مارو، اس ہڈی کے لگنے کی دیر ہوگی، مقتول خود بخود زندہ ہوگا اور اپنے قاتل کے بارے میں خبر دے لے گا۔ اب بنی اسرائیل کی قوم عمل سے کوسوں دور تھی، انہوں نے حیل و حجت کرنے شروع کر دیے، بہانے تراشنے شروع کر دیے، سوال کرنا شروع کر دیے کہ گائے کیسی ہو، اس کا رنگ کیسا ہو، اس کی کیفیت، اس کی ماہیت، اس کی حیت کیسی ہو۔ جتنے وہ سوال کرتے گئے اللہ رب العالمین کی جانب سے اتنی ہی قیود اور حدود کا اضافہ ہوتا گیا اور آخر ساری قیود اور پابندیوں کے بعد ایک ایسی گائے کا انہیں حکم دیا گیا کہ جو اس وقت صرف ایک ہی گائے موجود تھی۔ آخر انہوں نے گائے ذبح کی اور ذبح کرنے کے بعد
गाय की हड्डी को मकतूल के जिस्म पे मारा, अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म से वो मुर्दा जिंदा हुआ और जिंदा होकर अपने कातिल के बारे में खबर दी। अगर हम देखें तो हमें इस वाक्य से अकीदा आखरत के हवाले से दलील मिल जाती है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान पाक में बाकायदा तौर पे बनी इसराइल की कौम को मुखातिब करके एक वाक्य बयान फरमाया है कि अगर कोई क़यामत के दिन का इनकार करे, योम आखरत का इनकार करे, तो उसे समझ लेना चाहिए कि रब ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। सूरतुल बकरा की इब्तिदा में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों की तीन अकसाम बयान फरमाई हैं, यानी तीन कैफियात के लोग होते हैं जिनके बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाए। पहले मुसलमान, दूसरे काफिर और तीसरे मुनाफिक। मुसलमान वो खुशनसीब इंसान के जिन्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन तकवा की दौलत से सरफराज फरमाता है, उनकी चंद सिफात बयान की गई। सिफात क्या हैं कि वो गैब पर ईमान लाते हैं, नमाज कायम करते हैं, अल्लाह ताला के दिए हुए रिस्क में से माल खर्च करते हैं, कुरान मजीद के साथ साथ दीगर तमाम इल्हामी कुतुब और सहाइक पे भी ईमान लाते हैं और क़यामत के दिन के बरहक होने पर भी यकीन रखते हैं। ये मुत्तकीन हैं। और फिर इनकी सिफात बयान करने के बाद उन्हें मुजदा जाफिजा और खुशखबरी सुनाई जाती है, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, कि ये वो नुफूस कुदसिया हैं, ये वो रश्के मलाइक लोग हैं कि जो हिदायत याफ्ता हैं और जो दुनिया में भी कामयाब हैं और कल क्यामत के दिन भी कामयाबी उनके कदम चूमेंगे। मुत्तकीन का जिक्र हुआ, फिर कुफार का तज़किरा हुआ, ऐसे बदबख्त कि जिनके लिए नूर ईमान जिनके कुलूब अज़हान को मुनव्वर ना कर सका। फिर एक तीसरी किस्म की कैफियत के लोग अल्लाह रब्बुल आलमीन ने बयान फरमाए, ये वो लोग हैं कि जिनका तर्ज अमल आधा तीतर आधा बटेर वाला है, जो ना तो मुसलमान हैं ना ही काफिर हैं, बल्कि इन दोनों के दरमियान में हैं। जब देखते हैं कि मुसलमानों का पलड़ा भारी है तो फिर अपने आप को मुसलमान गर्दानते हैं, जब देखते हैं कि कुफार हावी आ चुके हैं तो फिर अपने आप को कुफर की तरफ रागिब कर लेते हैं। ये मुनाफिक हैं। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन तीनों का तज़किरा कुरान मजीद की सूरह बकरा की इब्तिदा में ही फरमा दिया। सूरह बकरा में बनी इसराइल का तज़किरा कसरत के साथ मिलता है। नाज़रीन मोहतरम, यहां हमें यह ज़हन नशीन रखना चाहिए कि बनी का माना है बेटे और इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का लकब है। इसराइल का लफ्जी माना है अल्लाह का बंदा। बनी इसराइल हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की जो औलाद है उन्हें कहा जाता है। बनी इसराइल ऐसी कौम थी कि जिस पर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने गुना गुना इनामात फरमाए, इस कदर इनामात के इंसान मुजस्मा हैरत बन जाता है, इंसान की अक्लो खिरत बरताए हैरत में मुबतला हो जाती है जब इंसान सोचता है कि किस तरह से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन्हें मालामाल किया, कि वो कैसी नाशुक्री कौम थी कि जितने भी अंबिया आते हैं उनकी कौम में मबूस होते हैं फिर भी नाशुक्री करते रहे, सहराए सीना में जाते हैं जहां पर कोई साया नहीं, बादल साहिबान बन जाते हैं फिर भी नाशुक्री करते हैं, खाने पीने के लिए कुछ नहीं, आसमान से मन्नो सलवा की सूरत में रब की नेमतें नाजिल होती हैं फिर भी नाशुक्री करते हैं, पीने के लिए कुछ नहीं, पत्थरों से चश्मे जारी किए जाते हैं उसके बावजूद भी वो नाशुक्री करते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये सारी नेमतों का जिक्र किया और नेमतों का जिक्र करने से मकसद ये था, हमें ये बताना मकसूद था कि बनी इसराइल पे इतनी इनामात हुए, इतनी नेमतें हुई, लेकिन उन्होंने नाशुक्री की। और रब का ये उसूल है कि जो नाशुक्री करता है, कुफराने नेमत करता है, अल्लाह ताला उससे वो नेमत छीन लिया करता है। लाइन शकर तुम लाजी करना कुम, लेकिन अगर शुक्र अदा करोगे तो फिर नेमत में मजीद इजाफा होता चला जाएगा, फरावानी और कसरत और बरकत नसीब होती जाएगी। बनी इसराइल का किस्सा हकीकत में हमारे लिए इबरत है। वो मौइदतन लिल मुत्तकीन, ये नसीहत है हमारे लिए, हमने इससे नसीहत कैसे हासिल करनी है।
कि हमारे पास कोई नेमत हो तो हम उसकी कद्र करें, उसकी ना शुक्री ना करें और अपने मालिक के शुक्रगुजार बंदे बन जाएं। शुक्र करने का फायदा क्या होगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमारी उस नेमत में मजीद बरकतें पैदा फरमा देगा। सूरह बकरा जो पहले पारे में इसका जितना हिस्सा है, पहले पारे के इख्तिताम में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने प्यारे खलील हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा फरमाया कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम किस तरह से अपने बेटे हजरत सैयदना इस्माईल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर बैतुल्लाह की इमारत तामीर कर रहे हैं, बैतुल्लाह की तामीर का काम जारी है। क्या रूहानी मंजर होगा, क्या खूबसूरत और सुहाना वो पुरकैफ नजारा होगा जब एक अल्लाह के नबी, एक अल्लाह के नबी पत्थर उठा उठा के ला रहे हैं और दूसरे अल्लाह के बरगुजीदा नबी खड़े होकर उन पत्थरों के साथ एक इमारत रब का घर बना रहे हैं। दुनिया का उसूल है कि जब कोई किसी के लिए काम करे, उजरत ली जाती है, मजदूरी ली जाती है, अपना अजर तलब किया जाता है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने रब ताला के हुक्म से रब ताला का घर लोगों के लिए तामीर किया। अब जब घर तामीर हो गया तो रब की बारगाह में दस्ते सवाल दराज कर दिया, उजरत लेने का वक्त आया, दुआ मांगने लगे। क्या दुआ मांगी? रब्बाना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, कि बारी ताला ये जो हमने कोशिश की है इस कोशिश को हमारी तरफ से कबूल फरमा ले। हकीकत में ये उस्वा इब्राहिमी है कि किसी से भी अल्लाह ताला कोई काम ले ले, किसी को भी किसी अच्छे काम की तौफीक नसीब हो जाए तो वो अपने आप को बड़ा ना बनाता फिरे, मुतकब्बिर ना हो जाए, गुरूर और नखबत में ना पड़ जाए, बल्कि वो यही कहे कि ये मेरे रब का फजल है, और सिर्फ इतना कहे कि सूए दरिया तोहफा आवुर्दम सदफ गर कबूल उफ्तद जहे इज्जो शरफ, कि बारी ताला मैं इतना कर सकता था मैंने किया है, अब अगर तेरी जानिब से शर्फ बारियाबी नसीब हो जाएगा और कबूलियत का मुजदा जा फिजा मिल जाएगा तो फिर मेरी दुनिया में भी मेहनत वो रायगा नहीं जाएगी, बल्कि इस कबूलियत की वजह से मेरे दिल में सुकून और इत्मीनान की फिजा फैल जाएगी। तो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, सबसे पहले कबूलियत की दुआ की, उसके बाद अपने लिए नहीं मांगी बल्कि बाद में आने वाली अपनी नस्ल के लिए दुआ मांगते हैं कि बारी ताला इस नस्ल में मेरे इन लोगों में मेरे बाद एक ऐसा नबी भेज कि जो तेरी आयतें सुनाने वाला हो, जो तेरे जिक्र के साथ इनके कुलूब अजहान को मुनव्वर करने वाला हो, इनके बातिन की कुदूरतों को खत्म करने वाला हो, इनके कल्ब को मुसफ़ा करने वाला हो और इनके बातिन का तज़किया करने वाला हो और इन्हें हिकमत के उलूम मुआरिफ सिखाने वाला हो। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इखलास के साथ मामूर इन दुआओं को कबूल फरमाया और अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने दुआए इब्राहिमी अलैहिस्सलाम को कबूल फरमाया और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सूरत में हमें आखिरी नबी अता फरमाया, वो लजबान नबी के जो हमारी जाहिरी तकालीफ से भी परेशान हो जाते हैं, जो हमारी हर एक तकलीफ से परेशान होते हैं और जो इसके साथ साथ हमारी हिदायत और रहनुमाई का फरीजा भी सर अंजाम देते हैं। ये पहले पारे के मज़ामीन हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बारगाह में इल्तिजा है कि परवरदिगारे आलम हम सब को कुरान मजीद का फहम नसीब फरमाए और इसकी तालीमात पे अमल पैरा होने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन। वा आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।